Hello and welcome to our YouTube channel स्माइल सेवा टेक। स्माइल सेवा टेक लेके आता है आपके लिए हर लेटेस्ट अपडेट। तो जो आज का हमारा अपडेट है वह है जी JKSSB की तरफ से। तो डियर फ्रेंड्स, JKSSB ने जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग टेस्ट को लेके नोटिफिकेशन निकाले हैं कुछ, तो इस वीडियो में हम उसी के रिलेटेड डिस्कशन करेंगे। तो ये नोटिफिकेशन है जी, नोटिस रिगार्डिंग कंडक्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टाइप टेस्ट और स्किल टेस्ट ऑफ जम्मू बेस्ड कैंडिडेट्स फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट, कॉन्ट्रैक्ट्स क्लर्क, कैशियर जूनियर असिस्टेंट, कैशियर हो गया, जूनियर असिस्टेंट हो गया, कंप्यूटर कम जूनियर असिस्टेंट, क्लर्क, स्टोर अटेंडेंट एंड वेलफेयर ऑर्गेनाइजर। तो डियर फ्रेंड्स, जिन भी कैंडिडेट्स ने इन पोस्ट के लिए अप्लाई किया था तो इनका जो टाइप टेस्ट है इसी को लेके JKSSB ने दो नोटिफिकेशन निकाले हैं और एक प्रेस रिलीज़ जो है वो पब्लिश करी है। तो चलिए सबसे फर्स्ट वन जो हमारा नोटिफिकेशन है इसको कर लेते हैं डाउनलोड और उसके बाद जो है इसको डिस्कस करते हैं। देन उसके बाद ये सेकंड है एंड देन उसके बाद ये है प्रेस रिलीज़ जो है फर्स्ट नंबर पे प्रेस रिलीज़ है। ये आप जो है JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करके वहाँ से भी इसको रीड कर सकते हैं। तो चलिए फर्स्ट वाला ओपन कर लेते हैं। ये जो जम्मू के कैंडिडेट्स हैं, यानी कि वो कैंडिडेट्स जो जिनका टाइपिंग टेस्ट जम्मू में होगा, तो अंडर एडवर्टाइज 4, 5, 6, 7 ऑफ 2020 एंड 1, 2 एंड 3 ऑफ 2021 इनका जो कंप्यूटर बेस्ड टाइप टेस्ट है, इनकी डेट जो है JKSSB ने रिलीज़ कर दी है, डेट निकाल दी है। तो इन कैंडिडेट्स का जो टाइपिंग टेस्ट है ये होना है जी 20 अक्टूबर 2021 ऑनवर्ड। 20 अक्टूबर से जो है इन पोस्ट के लिए एग्ज़ाम होना है, टाइपिंग टेस्ट होना है। और जो टाइपिंग टेस्ट होना है ये फेजेस में होगा। तो अभी जो नोटिस निकाला है ये फर्स्ट फेज़ को लेके है, नोटिस फॉर टाइप टेस्ट और स्किल टेस्ट फर्स्ट फेज़। तो जिन भी कैंडिडेट का फर्स्ट फेज़ में टाइपिंग टेस्ट होना है, इसी नोटिफिकेशन के अंदर जो है उनके एनेक्सर ए के अंडर उनके नेम, एप्लीकेशन नंबर, एडवर्टाइजमेंट नंबर, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, देन उसके बाद टेस्ट डेट, टेस्ट टाइम, रिपोर्टिंग टाइम, बैच नंबर एंड देन उसके बाद फ्लोर, सब डिटेल यहाँ पे आपको प्रोवाइड की गई है। ये जो आपकी स्क्रीन पे अभी नोटिफिकेशन ओपन हुआ है ये है जी जम्मू बेस सेंटर का, यानी कि वो एग्ज़ाम जो जम्मू यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंडर एक डिपार्टमेंट है जिसको कहा जाता है जी NIELIT जम्मू। ये जम्मू यूनिवर्सिटी के कैंपस जो है मेन कैंपस के अंदर ही है। वहाँ पे जिन कैंडिडेट्स का फर्स्ट फेज़ के अंदर एग्ज़ाम होना है उनके नाम यहाँ पे मेंशन है। तो आप जो है ये नोटिफिकेशन JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके अपना नाम देख लीजिए और अपना टाइम, कब आपका एग्ज़ाम होना है, किस डेट को एग्ज़ाम होगा, तो वो सब कुछ जो है आप अपने हिसाब से इसमें रीड कर लीजिए। तो जो एडमिट कार्ड है, जिन भी कैंडिडेट्स का फर्स्ट फेज़ के अंदर जो है टाइपिंग टेस्ट होना है जूनियर असिस्टेंट का और दूसरी पोस्ट का, इनका जो एडमिट कार्ड है ये 13 अक्टूबर 2021 ऑनवर्ड जो है कैंडिडेट्स JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस भी हैं। कैंडिडेट को टाइप टेस्ट वेन्यू में परमिट नहीं किया जाएगा अगर उसके पास एडमिट कार्ड नहीं होगा और एक वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी जिस पे फ़ोटो क्लियरली विजिबल होना चाहिए। अगर ये एडमिट कार्ड और फ़ोटो ID कार्ड कैंडिडेट के पास नहीं होगा तो फिर उसको टाइपिंग टेस्ट के लिए वेन्यू के अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, अपना एडमिट कार्ड भी साथ लेके जाना है और एक जो है अपनी वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ वो भी आपको साथ में ले जाना है। फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपके पास आधार, वोटर आइडेंटिटी कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पासपोर्ट, पैन कार्ड, राशन कार्ड, स्टूडेंट ID कार्ड, आइडेंटिटी कार्ड इशूड बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, ये जो है इनमें से आप कोई भी अपने साथ ले जा सकते हैं एडमिट कार्ड के साथ।
तो डियर फ्रेंड्स कुछ और भी इंस्ट्रक्शंस हैं, तो ये इंस्ट्रक्शन आप जो है JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करिए और वहाँ से उसको रीड कर लीजिए। और जिन भी कैंडिडेट्स का, अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ, जिन भी कैंडिडेट का फर्स्ट फेज़ के अंदर एग्ज़ाम होना है वो 20 अक्टूबर से शुरू होगा। तो फर्स्ट फेज़ के अंदर जिन भी स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, तो उनके सब के नाम यहाँ पे मेंशन है। तो आप क्या कीजिए, JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करिए और ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिए और उसके बाद जो है यहाँ पे आप अपना नाम सर्च करके देख सकते हैं। 550 पेजेस का ये PDF है। यहाँ ये जो जम्मू बेस सेंटर जो है, जिनका एग्ज़ाम जम्मू के अंदर होना है, जम्मू के कैंडिडेट्स जो हैं या जिनका एग्ज़ाम जम्मू में होना है, तो उनके नाम यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो आप जो है यहाँ से अपने नाम देख सकते हैं। फर्स्ट ये थी जम्मू बेस्ड, देन उसके बाद ये था जी कश्मीर बेस्ड। तो इनका एग्ज़ामिनेशन भी 20 अक्टूबर 2021 ऑनवारी होना है और ये भी होगा जी NIELIT का जो सेंटर है वहाँ पे होना है, ओल्ड एयरपोर्ट रोड, रंगरेट, बडगाम। तो जो भी कैंडिडेट्स, जिन भी कैंडिडेट्स के नाम इस लिस्ट में हैं, उनका एग्ज़ाम जो है होना है फर्स्ट फेज़ के अंदर। ये जो है नोटिफिकेशन ये कश्मीर बेस्ड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए है। यहाँ पे भी जूनियर असिस्टेंट, कॉन्ट्रैक्ट्स क्लर्क, कैशियर, जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर कम जूनियर असिस्टेंट, क्लर्क, स्टोर अटेंडेंट एंड वेलफेयर ऑर्गेनाइज़र। तो इनका जो भी एडमिट कार्ड है ये भी 13 अक्टूबर 2021 ऑनवर्ड जो है आप अपने कश्मीर डिवीज़न वाले जो बच्चे हैं वो भी अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। इनको भी अपने साथ जो है एडमिट कार्ड और वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी जो है वो अपने साथ लेके जाना है। अगर ये दोनों नहीं होंगे आपके पास तो फिर आपको एग्ज़ामिनेशन सेंटर के अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा। तो ये कुछ नोटिफिकेशन है रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट या रिगार्डिंग एग्ज़ाम, तो आप इनको भी जो है रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी जो कश्मीर डिवीज़न के बच्चे हैं जिनका फर्स्ट फेज़ के अंदर एग्ज़ाम होना है, सो उन सब के नाम जो है इस लिस्ट के अंदर दिए हुए हैं। तो जिन भी बच्चों के नाम, जिन भी कैंडिडेट्स के नाम इस लिस्ट के अंडर हैं, उनका एग्ज़ाम जो है फर्स्ट फेज़ में होना है। तो इसलिए जो कश्मीर डिवीज़न के स्टूडेंट्स हैं या कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अप्लाई किया है पोस्ट के लिए, वो जो है ये वाला नोटिफिकेशन डाउनलोड करें और उसके बाद जो है आपने अपने नाम, एप्लीकेशन ID वगैरह सब कुछ जो है देख सकते हैं। तो इसके रिलेटेड प्रेस रिलीज़ भी जो है JKSSB ने पब्लिश करी है। तो चलिए हम इसके रिलेटेड भी डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये जो प्रेस रिलीज़ है ये JKSSB ने पब्लिश करी है अपनी वेबसाइट पे रिगार्डिंग कमेंट्स कंप्यूटर बेस्ड टाइप टेस्ट फॉर 249 पोस्ट जो जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर की थी। इनका जो है अभी टाइपिंग टेस्ट 11 अक्टूबर से चल रहा है और उसके बाद जो 1539 पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट की, जो 20 अक्टूबर से स्टार्ट होगा टाइपिंग टेस्ट जूनियर असिस्टेंट का। तो इसके रिलेटेड जो है ये प्रेस रिलीज़ है। तो ये जो स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट होना है इन डिफरेंट पोस्ट का, जो जम्मू के कैंडिडेट्स हैं इनका एग्ज़ाम होना है NIELIT जम्मू यूनिवर्सिटी का जो मेन कैंपस है इसी के अंदर है ये सेंटर। देन उसके बाद जो दूसरा है NIELIT श्रीनगर, ये जो है ओल्ड एयरपोर्ट रोड, रंगरेट, बडगाम के अंदर है। तो यहाँ पे कश्मीर डिवीज़न के बच्चों का एग्ज़ाम होगा और यहाँ पे NIELIT जम्मू के अंदर जो है जो जम्मू डिवीज़न के बच्चे हैं उनका एग्ज़ाम होना है। तो ये फेज़ मैनर में होगा, डिफरेंट फेजेस में होगा। और ये नोटिफिकेशन जो है 4, 5, 6 ऑफ 2020 एंड 7 ऑफ 2020 और उसके बाद 1 ऑफ 2021, 2 ऑफ 2021 एंड 3 ऑफ 2021 जिन भी कैंडिडेट्स ने इन नोटिफिकेशन के अंडर जो जूनियर असिस्टेंट और जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई किया था, इनका एग्ज़ाम जो है होगा। और ये एग्ज़ाम तकरीबन 3 महीने तक लगातार चलेगा इन फेज्ड मैनर। तो सेकंड फेज़ में जो स्टूडेंट जिनका टाइप टेस्ट होना है, जिन कैंडिडेट्स का, उनके लिए JKSSB अलग से नोटिफाई करेगा हमें। इसी तरीके से जो है अब ये प्रेस रिलीज़ भी जो है ये JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके खुद रीड कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स,
इस वीडियो में आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। सो दैट्स द एंड ऑफ वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। एज ऑलवेज, गॉड ब्लेस यू ऑल।